अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं अरहम खलील यूट्यूब चैनल। मेरा नाम खलील अहमद है। दोस्तों, आज की वीडियो इंशाल्लाह बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो जनाब अपने घर में लगे सीलिंग फ़ैन, छत वाले पंखों के कैपेसिटर बाज़ दफ़ा ख़राब हो जाते हैं, या गर्मियों में आजकल जो इसका सीज़न आ गया है तो पंखों की बहुत ज़्यादा रनिंग हो जाती है। तो इनके जनाब ये कैपेसिटर जो लगे होते हैं ये ख़राब हो जाते हैं। तो जो नॉर्मल बंदा होता है जिसको इसके बारे में कुछ पता नहीं होता, ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है। तो ये वीडियो देख के इंशाल्लाह वो अपने घर का जो सीलिंग फ़ैन का कैपेसिटर वगैरह होगा वो खुद चेंज कर लेंगे, और अपने पैसे भी सेव कर लेंगे और अपना टाइम भी सेव कर लेंगे। तो वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। इंशाल्लाह बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीक़ेकार बताऊँगा, जिससे आपको इंशाल्लाह काफ़ी फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ बगैर टाइम ज़ाया किए। दोस्तों, ये सीलिंग फ़ैन पड़ा हुआ है, ठीक है। ये मैंने नीचे ही उतार लिया था। मैंने कहा बजाय कि घोड़ी लगा के आपको चेक कराएं, तो इसी तरीके से मैंने कहा चलो आपको ये गाइड कर देता हूँ। तो बाज़ सीलिंग फ़ैन जो पुराने वाले थे, पुराने मॉडल थे, उनके नीचे इस तरह नीचे ये जो ग्लासी लगी होती है ये नहीं लगी होती। इस तरह मतलब टेप शेप, या इसके ऊपर एक कवर स्टील की पतरी लगी होती थी, ठीक है। तो बाज़ जिनके नहीं लगी होती वो ऊपर टेप लगा देते हैं। तो जब आप ये टेप या इसका कवर जो भी लगा होगा, आप इस तरह इसको ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे। जी दोस्तों, इस तरह जब आप खोल लेंगे तो आपको इसका ये जो कैपेसिटर लगा होता है ये नज़र इस तरह आपको आ जाएगा बीच में, ठीक है। तो आपने जो सबसे पहले जो एहतियाती तदाबीर इसमें रखनी है, एक तो आपने ये रखनी है कि आपने पहले इसका जो लाइट मतलब डिमर होगा, जो बटन होगा, उससे आपने इसकी सप्लाई कट करनी है, या उसको आपने बंद करना है पहले, ठीक है। बंद करने के बावजूद भी फिर भी आप जब इसको निकालेंगे तो एहतियात से निकालेंगे। इस तरह जब ये बाहर आ जाएगा तो आपको इस तरह ये इसकी जो पोजीशन होगी आपको नज़र आ जाएगी, ठीक है। ये चेक करें, इस तरह दो तारें इस पे कैपेसिटर पे लगी होती हैं। बाज़ दफ़ा ये तीन भी लगी होती हैं, क्योंकि ये इधर से डायरेक्ट लगाई होती है, ठीक है। तो इसी पोजीशन पे आपने मतलब दो तारें जो आपने ये कैपेसिटर के ऊपर लगी होगी, उन्हीं पे आपने फोकस रखना है। तो एहतियात के तौर पे आपने जब इसकी टेप ओपन करनी है तो उसके बाद आपने क्या करना है, इसकी टेप एहतियात से ओपन करके इस तरह जब टेप ओपन कर लेंगे तो आपने इसके पॉइंट पे टेस्टर लगा के ज़रूर इसकी सप्लाई चेक करनी है। बाज़ दोस्तों ने ये होता है कि जो न्यूट्रल होती है वो बटन के ज़रिए दी होती है, या बाज़ दफ़ा डायरेक्ट इसको फेज़ आ रहा होता है, सिर्फ न्यूट्रल कंट्रोल की होती है, ठीक है। वो बाज़ दफ़ा तो इलेक्ट्रिशियन हज़रात से हो जाता है। और बात करने का मतलब सिर्फ ये है कि आपने सेफ्टी को मेंटेन ज़रूर रखना है, अपने आप को सेफ़ अपने पहले रखना है। इसी तरह फिर आपने दूसरे वाले पॉइंट से आपने इस तरह टेप उतारनी है, ठीक है। टेप उतारने के बाद टेप आपने एहतियात से उतारनी है। आपके मतलब आपके जो हैंड वगैरह हाथ वगैरह टर्मिनल को या इसकी वायर को ना लगे, ठीक है, क्योंकि हमने पहले चेक करना है आया कि इस पर सप्लाई या करंट वगैरह तो नहीं है। तो इस तरीके से आप जब ओपन कर लेंगे तो आपने इस पर भी टेस्ट लगा के आपने चेक कर लेना है, ठीक है। जब आपको तसल्ली हो जाएगी कि आया कि इसमें करंट वगैरह नहीं है, तो फिर आपने क्या करना है, बस ये वाली तार को खोल के और ये वाली तार को खोल के आपने सिंपल इस तरह निकाल देना है इसको बाहर, ठीक है। निकालने के बाद आपने जनाब वाली जो दूसरा कैपेसिटर आपका होगा वो सेम इसी तरीके से आपने इस पे लगा देना है। ये आसान सा तरीक़ेकार होता है, इसमें कोई परेशानी नहीं, कोई मुश्किल नहीं है, आसान सा काम है ये। तो हम लोग जो नए दोस्त होते हैं वो डर रहे होते हैं। एहतियात बस आपने ये करनी है कि इसमें सप्लाई आपने ज़रूर चेक करनी है, आया कि टेस्टर आपके पास एक लाजमी होना चाहिए ताकि आप इसकी सप्लाई वगैरह चेक कर लें। तो इसी तरीके से आपने वापस जो वायर होंगी इसी तरीके से आपने बीच में लगा के इसको वापस आपने इसमें डाल के इस तरह आपने इसको थोड़ा सा जो इंसुलेशन होगी आपने थोड़ी सी ज़्यादा उतारनी है, ताकि इसको आप अच्छे तरीके से इसके साथ ट्विस्ट कर लें, ठीक है। जब आप ट्विस्ट कर लेंगे तो फिर आपने वापस इस तरह टेप लगा के इसके ऊपर फिर आपने ये इस तरह फोल्ड कर देना है इसको, मतलब टेप लगाएंगे उसके बाद फोल्ड करने के बाद आपने इसको वापस पैक इस तरीके से करके तो फिर आपने अपना कैपेसिटर ये चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो से आपको एक कैपेसिटर चेंज करने का तरीक़ेकार समझ में आ गया होगा। और जिन दोस्तों को समझ में आ गई है या जिन दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी है तो वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें, और जो दोस्त चैनल पर नए होते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। फिर एक दफ़ा रिपीट करता हूँ कि आपने सेफ्टी मेंटेन रखनी है, आपने सप्लाई ज़रूर चेक करनी है, डिमर या बटन के थ्रू जो आप पंखा ऑन करते हैं उसको आपने पहले ऑफ़ ज़रूर करना है। इसके साथ बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।